सो यूजर हमारी सर्विसेज क्यों खरीदेगा अगर हम नए हैं बिजनेस में और अगर कंपटीशन अवेलेबल है? ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, इफ द क्वेश्चन इज फाइटिंग आउट द कंपटीशन, ओके, सो द फर्स्ट पार्ट व्हाट वी डू इज वी आइडेंटिफाई कॉन्स ऑफ द कॉम्पिटिटर. ओके, सो यू आर गोइंग टू गेट कॉन्स ऑफ द कॉम्पिटिटर. इन केस द कॉन्स कुड बी इन द फॉलोइंग वे, प्राइसिंग, ओके, प्राइसिंग इज द वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर. एंड विद रेस्पेक्ट टू प्राइसिंग, इट ऑलवेज डिपेंड्स द वैल्यू फॉर मनी विच इज बींग ऑफर्ड. ओके, वॉट एवर मनी दे आर चार्जिंग एंड वॉट वैल्यू दे आर एक्चुअली ट्राइंग टू डिलीवर, फॉलोड बाई द डिलीवरी टाइम, ओके, देन क्वालिटी ऑफ द कॉन्टेंट और क्वालिटी ऑफ द डिलीवरेबल, एंड फॉलोड बाई सिक्योरिटी ऑफ द ऑफर. यू कैन कंसिडर दीज पॉइंट्स वेन यू कंसिडर फाइटिंग आउट द कॉम्पिटिशन. इट इज नॉट ऑलवेज दैट यू आर गोइंग टू रिड्यूस द प्राइस ऑफ योर सर्विस विथ रेस्पेक्ट टू योर कॉम्पिटिटर, और यू आर गोइंग टू ऑफर द सर्विस टू द कस्टमर इन कंपेरिजन टू योर कॉम्पिटिटर ऑन अ हाई प्राइस. इट डज नॉट मैटर. इट ऑलवेज डिपेंड्स दैट हाउ मच वैल्यू यू आर ट्राइंग टू डिलीवर विथ रेस्पेक्ट टू द मनी यू आर चार्जिंग फ्रॉम योर कस्टमर, एंड हाउ मच वैल्यू द कॉम्पिटिटर इज गिविंग इन, द कॉम्पिटिटर विच यू वॉन्ट टू विच यू आर ट्राइंग टू हैक. So how you can get this information about the competitor? You can get the competitor information from his reviews. Okay. Also, you can quickly get it from Quora for big businesses. So these are a couple of, you know, the websites from where you can quickly identify their cons and the customer experiences. And depending on that, you can also make your campaign strategy. Okay. One thing. Is that clear? So search is required. Yes. So in how much, what service they are giving, in what money they are giving, how much deliverable, how much is the delivery time, what is the quality of the product which they are giving in, what is the quality of the product which you are giving in, and what is the security of the offer. So security of the offer is something like this. Let's say 7-day money back guarantee, okay, or anything like that. That in case, so you can mention that in your offer. So your offer should highlight the points which makes you effective with respect to what is the competitor, offering. Okay. Similarly, in case if the customer trusts that your product is going to remove the pain point of your customer, then definitely he is most likely to buy. Okay. Got it? Yes, sir. So these are some of the points which are very important when it comes to fighting out the competition. Okay. So we can fight out the competition with respect to these services. And then what you can do is you can always get retargeted depending on the interruption stuff. Okay. So you always, because you might not be visible in the search where the customer is searching. Okay, so you always have to be focused towards interruption marketing, and you should be targeting the users using ads on Facebook, Instagram, so as to reach out to the customer. Okay, until and unless you make to the first page or the first rank of your Google searches and all. Okay, sir. Okay, like that. Most importantly, let's say agar hum isi ki abhi baat karein, to maine printing services dhuna. अब मुझे प्रिंटिंग सर्विसेज में बहुत सारे मिल रहे हैं, जैसे प्रिंटस्टर मिल रहा है, ऑनलाइन डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग बाइंडिंग स्टोर, ठीक है, प्रिंटस्टर है यहाँ पे, फिर आईबीबी है, फिर विस्टा प्रिंट अगेन इट इज अवेलेबल, ठीक है. तो हम देख सकते हैं कि वैल्यू फॉर मनी तीन चार चीजें होती हैं जो आप प्रॉपरली देख सकते हो कि विस्टा प्रिंट करेंटली क्या ऑफर कर रहा है. वो मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है कि फेसबुक पे जा करके हम अपने कॉम्पिटिटर को ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है, कि वॉट एड ही इज ट्राइंग टू सेल. आई थिंक दिस आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, यस सर, है ना. एंड एज ऑल्सो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, मैंने विस्टा प्रिंट सर्च किया. सो विस्टा प्रिंट प्रोडक्ट सर्विस पे मैं गया, 2.6 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, ठीक है,
You can always go to the page transparency and you can see what are they offering. This is currently running the ads in what countries their digital marketing teams are operating from. So you have gone to what are they currently offering. So you can see that they're offering t-shirts at 250 rupees. Okay. So now you can quickly go to this offer. What are they currently offering? They started offering this on 17 September. So you can go out to this, that they are offering the following t-shirts. Okay. So what is the kind of size and everything? If you are in the same business, you will be able to understand the quality and the kind of product which they are trying to sell. So, sir, I guess, see, like in our business, we don't do like one piece of business. We build like 1 lakh pieces or 2 lakh pieces like that. So how can we run such ads that, like in wholesale ads, how right. can we run such ads? For wholesale ads, you have to reach out to businesses, okay? You can already reach out to brands, which means you can set your demographics in such a way which targets the business. So for that case, what we do need to do, we need to get into creation of the ads. So when you create the ad, we have to target the user accordingly, the users in the business. Okay. And I will show you some of the things, how you can quickly target those users. Let me just show you a little. So Facebook ad. I'll give you the name of the tool. Okay, so now what I'm doing is, instead of let's say, so you want to target the wholesale businesses, right? Yes, could you give me an example of the kind of business? Sir, like mainly I have one more example. So let's say business owner. I joined that. दो चीजें हो सकती हैं. एक तो ऐसा एक टूल यूज कर लो, ठीक है, जो ऑलरेडी ना ये वो दे देते हैं, पूरी लिस्ट आ जाती है. फाइंड ऑडियंस interest I'm just missing it. एक तो ऐसा ही है जैसे ad targeting.io तो है ही, ठीक है, रिलेटेड सर्च कर लेता हूँ. मैंने पता नहीं कहीं पे ना सेव किए हैं, बट रिकॉल करना पड़ेगा मुझे कि मैंने कहाँ पे सेव किया है. रिलेटेड FB at targeting.io. ये है, जैसे हम ना मार्केटिंग API यूज करते हैं वैसे एड टारगेट करने के लिए, तो ऑटोमेटिकली हमें रिलेवेंट मिल जाती हैं एड ऑडियंसेस, ठीक है. मैंने तो कोड बनाया हुआ है, उसका पाइथन में है, मैं दिखाऊंगा अभी आपको. यहाँ पे मिल नहीं रही यार, एक बढ़िया से ना वेबसाइट है. चलो मिलेगी तो दिखाऊंगा, ठीक है. तो हम क्या करते हैं कि हम अपनी कस्टम ऑडियंसेस ढूंढ लेते हैं,
टारगेट करके ना वो स्पेसिफिक नेम्स वगैरह डाल के, अदरवाइज मैंने तुम्हें एक क्रॉलर बनवाया था वो तो याद होगा. यस सर वो याद है ना. सो आई विल शो यू दैट एग्जांपल. कोलैब डॉट रिसर्च. एड टारगेटिंग वाले पे तो रजिस्टर कर लेना, जो मैंने वेबसाइट बनाई ना एड टारगेटिंग टूल तो पे तो रजिस्टर कर लेना addtargeting.io. ये भी काफी हेल्पफुल है. उसमें जैसे बिजनेस का नाम डाले रिलेटेड डाला ना तो उसकी सारी वो मिल जाएंगी कि कितनी तरीके की ऑडियंसेस अवेलेबल हैं विद ऑल द नेम्स फॉर टारगेटिंग. दूसरा क्या होता है, दूसरा हम जनरली करते हैं जब हमें बिजनेस टू बिजनेस टारगेट करना होता है तो एक तो हमारे पास एक इंटेंट टूल होता है कि कौन कौन से इंडस्ट्रीज इंटरेस्टेड हैं उस चीज को देख रही हैं या ढूंढ रही हैं. ठीक है, तो दो तरीके हैं उसके, इंटेंट वाला भी मैं अभी बताऊंगा. एक मैं पहले तुम्हें बाय डिफॉल्ट बता रहा हूं. ठीक है, दिस इज ऑल्सो काइंड ऑफ बी टू बी सर्च. अब मुझे बताओ कि क्या ढूंढना है आपको, किस तरीके का बिजनेस है आपका. प्रिंटिंग बिजनेस है और आपका होलसेल का ऑडियंस कैसा होता है. सो लाइक वी मेनली डू पैकेजिंग लाइक मेडिसिंस और चॉकलेट्स और. ठीक है ठीक है, मेडिसिन पैकिंग करने के लिए. तो ये क्या है, मेडिसिन पैकर्स होते हैं, मेडिसिन की फैक्ट्री है. मेडिसिन फैक्ट्री बेसिकली. मेडिसिन फैक्ट्रीज है ना. ठीक है, तो मैंने सर्च किया मेडिसिन फैक्ट्रीज नियमी. ठीक है, मेडिसिन फैक्ट्रीज नियमी, या मैं वैसे भी सर्च कर सकता हूँ कि किस एरिया में आप सर्च कर रहे हो. ठीक है, तो जैसे अब ये आ रही हैं बहुत सारी, मैकेंसिन, सिप्ला, एम एंड मील. ठीक है, इस तरीके से बहुत सारे फार्मास्यूटिकल हैं. मैं सबसे पहले ऐसा कर लेता हूँ, मैं दिल्ली में ढूंढ लेता हूँ मेडिसिन फैक्ट्री इन दिल्ली. और भी हम बहुत तरीके से और भी ढूंढ सकते हैं. ठीक है, अब जैसे यहाँ पे हमें एक तो यहाँ पे लिस्ट तो मिली गई है कौन कौन सी किस तरीके की फैक्ट्रीज हैं. और भी देखोगे ना तो बहुत सारे आ रहे हैं, जैसे मेडिसिन फैक्ट्री, सेंसिस फार्मा प्राइवेट लिमिटेड. ओके, और भी ऐसे कर सकता हूँ, मैं ऐसे भी सर्च कर सकता हूँ. जैसे मान लो मैंने ऐसे सर्च किया इन टाइटल फार्मा प्राइवेट लिमिटेड. पहले फार्मा प्राइवेट लिमिटेड ढूंढ रहा हूँ कि कितनी फार्मास्यूटिकल की प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज हैं. ठीक है, ये जैसे ही आगे जो ग्लोबला फार्मा, आन फार्मा, सिंप्लेक्स फार्मा, न्यूरन फार्मा, पूरी फार्मा की बहुत सारी कंपनीज यहाँ पे मेरे पास लिस्ट होकर के आ गई हैं. ठीक है, अब मैंने इसको सर्च किया, मैं इन सबके इनको कॉन्टैक्ट करने का एक तरीका है मेल आईडीज. तो मैंने इनके सबके मेल आईडीज निकाल लिए, प्रिंस केयर इंडिया के निकल गए. ठीक है, जितने भी हैं ऑर्डर्स एट आमना फार्मा के ईमेल आईडीज निकल करके आ गए. ठीक है, सावरिन फार्मा के निकल करके आ गए. तो अब मैं क्या करूंगा, अपने पाइथन से एक ऑटोमेटेड मेलर लिखूंगा, अपनी एक प्रॉपर मेल आईडी बनाऊंगा और दिल्ली में या लोकेशन वाइज, रीजन वाइज, कंट्री वाइज मैं उनको मेल्स स्टार्ट कर दूंगा, उनसे बात करना. तो दिस इज गोइंग टू बी डायरेक्ट टारगेटिंग द कस्टमर कि आई एम फ्रॉम दिस प्रिंटिंग बिजनेस एंड these are my samples. अब उसके बाद में डिपेंड करता है कि क्या ऑफर दे रहे हो तुम उनको मेल के ऊपर, बिकॉज ये मोस्टली कंपनीज यू कैन रीच आउट टू देम वाया मेल्स ओनली. अंडरस्टूड माय पॉइंट? यस सर. ठीक है, तो अब बहुत सारी चीजें इस तरीके से हो सकती हैं. जैसे फार्मा कंपनी तो एक सैंपल हमने कर लिया, वी कैन डू अ लॉट ऑफ स्टफ. तो ये इस तरीके से जितने भी हैं आ जाएंगे. अब जैसे मान लो ऑलरेडी मान लो अगर जैसे तुम किसी पैकर्स को दे रहे हो. ठीक है, पैकर्स नियमी यू कैन आइडेंटिफाई और यू कैन सी चॉकलेट फैक्ट्री इन इंडिया. ठीक है, टॉप 10 चॉकलेट मैन्युफैक्चरर्स इस तरीके से आ गए जो भी हैं. या मैं मतलब थोड़ा सा एक रिसर्च करना पड़ेगा, इंटेंट के थ्रू भी हम पहले देख सकते हैं कि कहाँ पे
ज्यादा लोग चॉकोलेट्स प्राइवेट लिमिटेड लेट्स से मान लो ऐसे सर्च कर देते हैं, ठीक है, तो डीपी चॉकलेट्स आ गया, ब्लिस चॉकलेट्स आ गया, सेल्सी चॉकलेट्स आ गया, तो इस तरीके से बहुत सारे आ गए हमारे पास, तो वी कैन क्विकली सर्च आउट देयर यू नो क्या बोलते हैं पैकिंग के लिए। आप इसी तरीके से जैसे मान लो रेस्टोरेंट हो गए, रेस्टोरेंट के लिए पैकिंग तुम्हें बनवानी है, ठीक है ना, तो रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट्स इन दिल्ली या रोहिणी लेट्स से, सो रेस्टोरेंट्स इन रोहिणी डाला, अभी हमारे पास 75 तरीके के वो आ जाएंगे, ठीक है, उनके रेस्टोरेंट के जो भी डीलर्स हैं या काइंड ऑफ दैट, वी कैन स्पीक आउट टू देम एंड वी कैन टारगेट देम, ये वाली चीज है, क्लियर, तो फिर उनके मेल से वी कैन गेट इन टू इट, ठीक है, ये वाला पार्ट क्लियर है, यस सर, तो इस तरीके से कर सकते हैं, सॉरी, और एक और तरीका होता है इंटेंट बेस्ड, ठीक है,